जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हमारा जो है वो रिवीजन का दिन है और कल आपका टेस्ट है। आपको मालूम है इस बारे में, यस यू सर। आर कॉन्शियस अबाउट इट। टुमारो इज टेस्ट डे एंड टुडे इज रिवीजन डे। आपके पार्ट ऑफ स्पीच आपके हो गए, आपके 8 टेंटेंसेस आपके हो गए यस एग्जाम्पल्स के साथ, और आपकी यस सर। वोकेबलरी आपकी माशाल्लाह वो भी अच्छी खासी हो गई है। अस्सलाम तो वालेकुम। जी हाँ भी जवाब वास कैसे हैं आप? ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह सर। हमने रिवीजन करनी है सर और उसका ये है कि आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी टेस्ट के लिए। कल आपका टेस्ट है पता है, तो इसलिए आप मेहनत करें, अच्छे से अच्छे मार्क्स लें आप। अब मेरे क्वेश्चन हो गए, आई विल आस्क यू क्वेश्चन इन इंग्लिश एंड यू हैव टू रिप्लाई मी इन इंग्लिश। इट इज मच बेटर एंड यू हैव टू इम्प्रूव योर इंग्लिश इन दिस वे। And you are conscious it is spoken language class, basically. I will ask from all of you, will you explain to pronouns, what are pronouns? Anyone? सर मैं बोलूं सर, कोई? हाउ आर यू यूनस? यूनस कैसे हैं आप? प्रोनाउन यूनस का वो माइक नहीं, अच्छा वो अभी न्यू आन न्यू उसका तो ओके। हु विल सर टेल प्रोनाउन इज प्रोनाउंस, व्हाट आर प्रोनाउंस? एनीवन? मेनी टाइम वी यूज प्रोनाउन ऑन द द प्लेस ऑफ नाउ, ऑन ऑन द द प्लेस। प्लेस ऑफ नाउ। यस, व्हाई नॉट नाउ? मेनी टाइम्स वी यूज प्रोनाउंस ऑन द प्लेस ऑफ नाउंस, लाइक ही शी दे वो यू देम एंड अस। क्वाइट राइट नाउ। यस यस सर। ओके, हु विल टेल मी अबाउट कंजंक्शंस? इंजेक्शन इफ वी मेक लॉन्ग सेंटेंस विद देन वी यूज कंजंक्शन यस, व्हाई नॉट? एंड बट सो देन लाइक बिकॉज़। एंड बट सो देन बिकॉज़। यस सर क्वाइट राइट। बिकॉज़। इफ वी ज्वाइन टू सेंटेंसेस एंड वी मेक लॉन्ग सेंटेंस, देन वी यूज कंजंक्शंस लाइक and but so because then. These are all conjunctions. यस Okay, now yes, what happened? यस Any question? यस सर। यही है। Okay, नो सर। no question. Okay, would you like to tell me about prepositions? What are prepositions? प्रीपोजिशन If we complete the sentence, कंप्लीट now who will tell me? Yunus, Yunus will tell me now. What are prepositions? सर Yes. सर बहुत Yes. सर All उसमें mics are on. Just okay, keep your mic off. तो Who will tell me now? Yunus, I ask you. Yunus, only Yunus will tell me now. Keep your mic off, please. Yunus, you tell me now. Again, what are pronouns? What are prepositions? Yunus, यस सर। yes. What about prepositions? How will you tell me about prepositions? प्रीपोजिशन सर ऑल ह्यूमन फीलिंग एंड इमोशन नो आर नो कॉल्ड नो। नो नो प्रीपोजिशन जीव। यस शुएब, यस सर। व्हाट आर प्रीपोजिशंस? यू कैन एक्सप्लेन इट? If we make
complete the sentence, then we use preposition. Certainly. इसकी examples है, is, in, an, of, to, about, with. From, about, with, at. Good. From, okay. For. Yes. Right, right. Okay, Jawad, would you like to tell us about adverbs? Adverbs, Jawad Ali. Adverb means changing in the place of any work. Then it is called adverb. Again, you changing tell in the pace, sir, no? No, it is changing in the pace of work. Pace of work. रफ्तार में तब्दीली को प्लेस फिर यस काम रफ्तार में तब्दीली को एडवर्ब कहते हैं मसलन मसलन फॉर एग्जांपल जैसे कि अहमद वॉक फास्ट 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 देन वॉक स्लो यस Ahmed walks fast first, then walks slow. Walk is S ka addition bhi hoga na, azafa hoga. Ye S maine dega, ye hai ki wajah se S lagta hai na, verb ke saath. Yes. Yes, sir. Ye as a helping verb hai na, ye present end aapka indefinite tense hai na. Ji. Okay, now who will tell me about, okay. Who will tell me about articles? I think Sayal will tell me about articles. What are articles? Explain to articles. Sayal. Unki taraf sir signal problem hoga is wajah se awaaz nahi aa rahi. If we make okay importance to world and we make beautiful to world then we that's good world. That's good like the answer. The N O D A N. Yes, quite right. Okay, would you? Yes, who will tell me? Yes, Shweb, you have to tell us about interjections. You have to tell us about interjections. All human emotions and feeling, if exposed, then is called interjection. Yeah. Iski sari examples hai alas, hurra, ah, wow. Okay. Quite right. Okay. Now Yunus will tell us about nouns. Any kind. Yes, sir. What are any nouns? Name is called sir noun, sir. Certain. Quite right. Yes, sir. For example. Any name of place, any name of person, any name of book. Definitely. Yes, sir. Very simple. Any name is called noun. Okay? Yes, sir. Okay. Your names are also nouns. Your names are also called nouns. Okay? Yes, sir. Okay, next I have to ask about tenses. You have completed and you have done 8 tenses. Who will tell me and who can who will explain to present continuous tense? Jawad Ali, can you explain to present continuous tense? Yes, sir. Yes. Present continuous tense. If we do continuous any work in the present time, then it is pronoun. It is called. Yes. We use fourth form verb in this tense. We use fourth form verb in this tense.
We use a helping verb with the pronoun the subject. He, it, and pronoun subject. I use R as a helping verb with pronoun subject. जैसे कि they we you. Yeah. We use is as a helping verb with pronouns or subjects, he, she, and it. We use am as a helping verb with pronoun or subject, I. We use are as a helping verb with pronouns or subject, they, we, and you. Okay? Yes, sir. Okay, next tense I ask from Shoaib. How you can explain to present perfect continuous tense? In the present time from specific theater time, then it is called we been as a helping verb with pronoun and subject. Pronoun and subject, they, we, you, and I, we use for as a specific period, and we use since as a specific time. Yeah. For example? Iski example bhi do, sir. Iski, sir, they have been playing the match since evening. Good. Since. You know that, are you conscious about it, that in the present perfect continuous tense, we join two tenses. If you have to start anywhere from past and we do continuously in the present time from specific period or time, then it is called present perfect continuous tense. Then, in this way now. Yes. Okay. Next, I ask next question from Yunus. How you can define to past indefinite tense? Sir, past indefinite tense. If we complete any work in the past time, then it is called past. No complete. You told us. Sir, about past. If we do any work, sir. Yes. If we do any work in the past time, then it is called past indefinite tense. We use second form of verb in this tense. We do not use helping verbs in this tense. We make short sentences in this tense. We use verb in the end of sentence from Urdu. In Urdu, we have to use verb in the end of sentence. Okay, can you make any example, Yunus? I'm asking about past indefinite tense. Sir, past indefinite tense ke example, sir. She is read a book. Yes, Shoaib? Yes, sir. An example regarding past indefinite tense. Sir, we played the match. Certain. We played the match. We drank water. He got the success. Yes, sir. They spoke the truth. He took tea. They spoke. Yes, sir. Oh, quite right. I drank water. Yes, why not? Let's say, I'll ask you next question. You tell us about past tense. Sayal. Sir, past. Past continuous tense. Past continuous tense. If we do continuously any work in the past time, then it is called past continuous tense. Use fourth form of verb in this tense. We use was the helping pronoun or subject. He, she, it, I, and I. We use were is a helping verb with pronoun or subject. They, we, you. Certainly. They. We, you,
you know that we use was as helping verb, pronoun, the subjects, he, she, it, and I, and we use were as helping verb, pronoun, the subjects, they, we, and you. Okay. Can you make an example, Seya? सर इसका एग्जांपल नहीं लिखा हुआ है उसके पास होगा उसने भेजा हुआ नहीं उस दिन हम नहीं थे वो एग्जांपल इसमें class. आप ले लेना इनसे ये शुएब भेजेगा आपको या आपको ठीक है ना व्हाट्सएप कर देना शुएब या फाजिल यस सर मैं भेज दूंगा याद से भेज देना कोई कल टेस्ट है ये वो एग्जांपल ग्रुप में सर सारा काम रोज भेजते हैं ना चलो सर ग्रुप में रोज का काम भेजते हैं ना सर इनके पास होगा हां वो चेक कर लें कोई मसला हो तो उससे आप इसको फिर कहते फिर भेज देना ठीक है शुएब फ्रॉम जवाद जवाद you have to tell us about the past perfect tense. Past sir okay problem is there I think so Yunus can you make can you no mic is there now Yunus Yunus you have to can you explain to past perfect tense Yunus ji अच्छा मैं आपको बता दूं आपका टेस्ट कल जबानी होगा ठीक है लिखने वाला काम नहीं क्योंकि ऑनलाइन है टेस्ट आपको होना है ठीक है ओके सर आपकी जैसे प्रैक्टिस हो रही है सर कल आपका टेस्ट होना है तो आपने मुझे फौरन जवाब देना होगा ये नहीं कि आप सोचने लग गए हैं और फिर आप ठीक है ना अभी तो प्रैक्टिस आपकी हो रही है कल आपका टेस्ट मुझे फौरन जवाब चाहिए होगा ये ध्यान रखना बात को ठीक है ओके सर इसलिए आप अच्छी प्रैक्टिस करो कि आपको सोचने आना अच्छी अच्छी प्रैक्टिस हो कि आपको मुझे एकदम जवाब दे सकें आप ठीक है ना इतनी प्रैक्टिस आपकी अच्छी होनी चाहिए जी यस सर मुझे बताओ अभी आपको मत देख लें अभी आप ठीक है ना कोई मसला नहीं है ठीक है ना आप इसको देख के करें प्रैक्टिस हो रही है आपकी टेस्ट तो नहीं है टेस्ट होगा कल है तो जी मैं आपसे पूछ रहा हूँ यूनस आप मुझे बताएं पास्ट परफेक्ट टेंस को के बारे में बताएं सर पास्ट परफेक्ट टेंस सर Sir, if we sir complete any work in the past time, then it is called past perfect tense, sir. We use a third form of verb in this tense, sir. We use head as a helping verb with pronoun as all subjects. Sir, we use two tense in this tense, sir. First of we use two tenses. Tenses or tenses? Yes, sir. Tenses. First of all, sir, we use past perfect tense. Then we use past indefinite tense, sir. Yes. We use before two tenses, sir. Between two tenses. Yes, sir. Yes. Example. Sir, इसका example है. Sir, you had watched the TV before took the dinner. Yes, yes. बिल्कुल ठीक है. तो तो अब मुझे आप बताएंगे. सयाल मुझे बताएगा. सयाल will tell me about past perfect continuous tense. Yes, sir. Past perfect continuous tense. He had been winning the match for 10 years. ये तो example है इसका. ठीक है.
He had me winning the match for 10 years. अच्छा winning में आपको पता है ना double n आता है, single n नहीं आता है. W I double n I N G. Okay, इसका ख्याल करना है आप. मैं आपसे कट टेस्ट में स्पेलिंग भी पूछ सकता हूँ, ठीक है? ये याद रखिएगा. Okay sir. माँ इसलिए पूरी तैयारी रखें, अपनी परफेक्ट तैयारी रखें आप, ठीक है ना? और ताकि कल फर्स्ट पोजीशन आप की देखते हैं किसमें से चारों में किसकी आती है, इसका फर्स्ट पोजीशन का सख्त मुकाबला होगा कल. जी सर, पीछे वाले टेस्ट का नहीं मिला था रिजल्ट. रिजल्ट नहीं मिला आपको पिछला? मिला था. नहीं आप, मिला था इसके 38 नंबर थे सर. इस नंबर से मिला था सर इसको रिजल्ट, मैं दे दिया था आपको ना, जो आद के 38 नंबर थे. हाँ बिल्कुल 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 ऐसे ही. जवाब के 38, और जवाब तुम्हारे के, जवाब के 38 नंबर थे, 38 मार्क्स से 50 में से. मेरे 45 थे और सियाल के 40 और तुम्हारे 38. बिल्कुल बिल्कुल, वो सब रिकॉर्ड में है हमारे, इसमें दिया हुआ है, रेड आर्डर में दिया हुआ है मैंने. कोई मसला तो कल आपको फिर बता दूंगा. ओके सर. आपके 38 में मार्क्स से याद आ रहे हैं, 38 है आपके ऐसे. तो अब ये कल के टेस्ट में आप सारे टेस्ट में सारे आया करें आप, ठीक है ना? ओके सर. ये लाजमी आएगा ताकि आपको पता चले कितना आपको फायदा हो रहा है, नहीं हो रहा क्लास, कितना फायदा हो रहा है आपको क्लास में आने का. मुझे भी समझ आएगा कितना मैं, यानी कि कितना आपको मैं टीच अच्छे तरीके से कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, या मुझे पता चले अपने बारे में. जी तो ये जो है, अच्छा ओके, मुझे आपने बता दिया मुझे आपने, हाँ ठीक है सयाल ने बता दिया ना. नेक्स्ट सवाल मैं पूछ रहा हूँ जवाब से. जवाब yes. आप मुझे बताएं, आप मुझे बताएंगे अब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में. प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के बारे में सर, एक मिनट सर. इफ वी कंप्लीट एनी वर्क present time, then it is called present perfect tense. We use third form of verb. Yes. We use has as a helping verb with pronoun subject, he, she, and it. We use have. He has gone to office. Yes. But ठीक है, but full stop लग जाएगा ना. ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस एक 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 टेंस इस्तेमाल करेंगे ना आप, दो तो नहीं करेंगे. और पास परफेक्ट टेंस में दो का, वो भी दो का भी इस्तेमाल वहां लाजमी नहीं है, वहां भी आप बेशक पास परफेक्ट टेंस इस्तेमाल कर लें तो गलत नहीं करूंगा मैं उसको, ठीक है ना? डेफिनेशन और आपकी एग्जांपल वैसी होनी चाहिए जैसे कि आपकी डेफिनेशन हो वैसी एग्जांपल हो, ठीक है ना? उसे मैच करना चाहिए, उसको उसे मिलना चाहिए. अच्छा ये अब जो है थोड़ा सा हम देख लेते हैं, वोकैबुलरी को देख लेते हैं, ठीक है? Yes, को जरा हम शुरू करते हैं. ये आप खुशी के जबानी मुझे बताने की कोशिश करें आप, ठीक है ना? आपको कल टेंस तैयारी भी आपकी हो जाती है इस तरह दोनों सूटों में, टेंसेस भी और आपके पार्ट ऑफ स्पीच भी, और ये जो है कबरी भी वो आप देख के बता दें, बैठे में खैर देख भी सकते हैं, मसला कोई नहीं है. लेकिन टेस्ट में तो आपको फौरी तौर पर जवाब देना होगा, वो टेस्ट टेस्ट ही होगा उसमें. देख ना बैठे मतलब ये होता है कि आप देख के उसको बता दें, कोई इशू नहीं है. लेकिन वोकैबुलरी आप कोशिश करें जबानी मुझे बताने की कोशिश करें, ठीक है ना? ताकि कल आपका जो लैंग्वेज में बड़ा फायदा हो जाएगा इसका, वोकैबुलरी का, जब मैं क्लास लैंग्वेज शुरू होगी आगे. मुझे इसमें से मैं पहले पूछता हूँ, पहले कौन से हैं? अब दो सौ नजर आ रहे हैं मुझे, सिर्फ जवाब और जी सयाल. सयाल मुझे बताएं गहराई की इंग्लिश क्या है? जी सयाल. सर ये तो कल ही लिखा होगा या परसों, हम क्लास में नहीं थे इसलिए वो बाकी में से पूछ. बताऊं सर,
मेरी बात सुने, वोकैबुलरी आपकी ना पूरी सबकी एक जैसी होनी चाहिए। ये ना हो कि किसी को भी ना हो करता है पूछूंगा कि हमने सर बताया नहीं, आपने ये मेरे पास है नहीं। आपकी वोकैबुलरी नहीं सर, सारी वो क्लास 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 तो हम ले रहे थे, वो सिग्नल का प्रॉब्लम है इधर, वो जब बारिश हो गई तो फिर सिग्नल काम नहीं करते इधर हमारे गांव में। यस सर। अच्छा। चले हम ये बताएं, सियाल में बताएं तलफ़ुज़ के बारे में। तलफ़ुज़ प्रोनाउंसिएशन सर, स्पेलिंग क्या है? PRONUNCIATION। प्रोनंसिएशन PRONUNCIATION। ओके प्रोनंसिएशन यस पी सर। आर ओ एन यू एन सी आई ए टी आई यू एन प्रोनंसिएशन। अच्छा। और मुझे बताओ भाई जवाब, मुझे बताएं आप जवाब, यस सर। आप मुझे बताएं नाकामी की इंग्लिश क्या है? नाकामी की सर, जी नाकामी सर, मैं बोलूं फेलियर जी। सर, फेलियर स्पेलिंग AILURE सर। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। फेलियर जी, आप बताएं जवाब, आप मुझे बताएं, यस सर। आप मुझे बताएं कि एक तकरीबन तकरीबन सर ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट है, बिल्कुल ठीक है। दूसरा वर्ड कौन सा था? नहीं ऑलमोस्ट स्पेलिंग क्या, ऑलमोस्ट के हाउ टू स्पेल? अप्रोक्सीमेटली ठीक है, ऑलमोस्ट के स्पेलिंग क्या है? ALMOST है ALMOST। ऑलमोस्ट, और अप्रोक्सीमेटली के अप्रोक्सीमेटली PROXMI। PPPROXIMATELY, APPROXIMATELY, approximately IMATELY, APPROXIMATELY। इसको ठीक कर लो ना, क्योंकि टेस्ट है तो approximately APPROXIMATELY approximately। ओके अच्छा आप बताएं जी सयाल, यस सर, यकीनन यकीनन सर, यस सर्टनली यकीनन है, सर्टनली सर्टनली। स्पेलिंग बताओ। CERTENLY सर। CERTAINLY यस सर। सर्टनली। ओके जवाब यस सर। आप मुझे बताएं, आप मुझे बताएं स्पेलिंग खुद एतमादी। और इत्मादी, सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ कॉन्फिडेंस गुड। स्पेलिंग SAL SELF। SELF, सेल्फ कॉन्फिडेंस, CONDE CON CONFI B EN CE CONFD AN नहीं है, EN कॉन्फिडेंस CONFI DENCE। ओके अच्छा। यस सर। सेल्फ कॉन्फिडेंस जी। अब मुझे बताएंगे सियाल, एहसास कमतरी, यस सर। एहसास कमतरी, यस सर। एहसास कमतरी की इंग्लिश क्या है? एहसास कमतरी सर, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। यस सर, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस सर। जी स्पेलिंग क्या है? लैक सर, LACK CONFIDENCE। कॉन्फिडेंस CONFIDENCE। यस सर। लैक ऑफ यस सर। कॉन्फिडेंस जी। अब जवाब मुझे बताएं, कभी कभार की इंग्लिश क्या है? कभी कभार सजाद, कभी कभी कभार
कभी कभार इंग्लिश नहीं आती जी, ये शुएब आप बताएं। सर जी सर, किसकी सर? कभी कभार, एक बार या बाद औकात? Sometime. Sometimes. Maybe sir. Sometimes. Off and on. Off and on. Off and on में single F आता है. Off and on या sometimes दोनों ठीक हैं. Spelling क्या है sometimes के? Shweb. S O M E. Some T I M E. S. Sometimes. S O M E T I M E S. Okay. Okay. T I M E. सिग्नल का मसला है सर, इधर बहुत ज्यादा बार बार सिग्नल चले जाते हैं, ड्रॉप हो रहे हैं। ओह, खैर आपका लिखा तो हुआ है ना, कोई बात नहीं, जो समझ आ रही है वो तो करें ना। यस सर। आप देख लें, मुझे कॉपियां खोल लें आप, उसको देख लें आप, ये प्रैक्टिस हो रही है अपना, कोई नहीं अवेलेबल खोल लें आप, कोई इशू नहीं, ये प्रैक्टिस हो रही है, आपका टेस्ट तो नहीं हो रहा ना आज, इसको खोल लें आपके आपके कल की आपकी तैयारी हो जाएगी टेस्ट के लिए भी। सम टाइम्स की स्पेलिंग आप देख लें आप, S O M E T I M E S sometimes. दूसरा वर्ड है अगर वो भूल जाए तो ऑफ एंड ऑन हो जाएगा, कभी कभार बाज औकात ऑफ एंड ऑन। अच्छा जी जवाब आप बताएंगे मुझे। जवाब मुझे बताएं कि जल्दी करो इंग्लिश क्या, जल्दी करो जवाब अली। सर हरी अप सर। हरी अप भी ठीक है, क्या स्पेलिंग हरी अप के? H U R Y हरी, U P अप, H U डबल R Y हरी, H U डबल R Y हरी है और अप जगह छोड़ के देखें, स्पेस छोड़ के, U P अप हरी अप। दूसरा वर्ड डू हरी है, जल्दी करो हरी। ओके ये दोनों आप कर सकते हैं, कोई भी एक कर सकते हैं जब टेस्ट में पूछा, अगर पूछा गया। आपके जो नेम ऑफ वेजिटेबल, आपके सब्जेक्ट नाम हो गए थे, वेजिटेबल नेम हो गए थे? नहीं हुए सर। इंग्लिश में नेम नहीं दिए वेजिटेबल्स के? अच्छा अच्छा, ये मैं मुझे कराऊंगा मतलब मंडे को याद करना मुझे, ठीक है? ओके सर। बहुत जरूरी है ये, क्योंकि बहुत कम लोग आते हैं, मुश्किल ना भी मुश्किल है इंग्लिश में इनके, जरा आप कहेंगे तो अच्छी बात है, आप लैंग्वेज का भी हिस्सा है ये सब कुछ मामला। अच्छा अब आ गया जी मामला, इसकी इंग्लिश क्या है? जवाब दे दिया, बताएं मामला की इंग्लिश क्या है, या कोई भी बता दे, कॉपियां खोल लें आप, कोई मसला नहीं है, प्रैक्टिस है। मामला की इंग्लिश क्या है? मामला की है इशू, नहीं लिखा था आपको मैंने, लिखवाया था सर, लिखो इशू, इशू इशू होता है मामला, इशू ठीक है, आई डबल एस यू। जी नहीं मिला इशू आपको? यस सर, पता है सर। हाँ इशू है ये, कहते क्या होता है, लिख लिया करें इसको ना, लिखने से आपको याद हो जाता है, इशू आई डबल एस यू। मसला भी इशू ही नहीं होता सर, मसला इशू मामला भी होता है और मसला भी होता है, ठीक है? लोगों को ये नहीं पता कि मामला भी होता है, ये ना लोगों को ये नहीं पता कि मामला भी होता है। एक और वर्ड है मैटर है, मैटर वो मामला होता है, मैटर ये मैटर क्या है? यस सर मैटर सर, एम ए डबल टी ई आर मैटर। और एक वर्ड है हमारे पास सादगी, सिंपलिसिटी, सिंपलिसिटी, सिंपल, सिंपलिसिटी,
सिंप्लिसिटी का स्पेलिंग है एस आई एम पी एल आई सी आई टी वाई, सिंप्लिसिटी, इसमें स्पेस कोई नहीं है, एक ही वर्ड है ये, एस आई एम पी एल आई सी आई टी वाई, सिंप्लिसिटी, सिंप्लिसिटी, सादगी. यस सर, यही है. इस तरह है कोसे कजा, रेनबो, रेनबो, रेन, रेन, रेनबो नहीं कहना है, रेन, पहले बारिश कहते हैं, रेनबो, रेनबो, आर ए आई एन बी ओ डब्ल्यू, बी ओ डब्ल्यू, आर ए आई एन बी ओ डब्ल्यू, रेनबो, आर ए, आर ए आई, आर ए आई एन बी ओ डब्ल्यू, ठीक है सर, जी, ओ डब्ल्यू. फिर एक और वर्ड हमारे पास आता है, पेचीदगी, इसकी इंग्लिश क्या है, पेचीदगी, कॉम्प्लेक्सिटी सर, वेरी गुड, स्पेलिंग, सी ओ एम पी एल ई एक्स आई टी वाई, सी ओ एम एल ई एक्स आई टी वाई, कॉम्प्लेक्स, हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स है जैसे यहाँ पर इस्लामाबाद में, कॉम्प्लेक्स, सी ओ एम पी एल ई एक्स, कॉम्प्लेक्स, आई टी वाई, कॉम्प्लेक्सिटी, सी ओ एम पी एल ई एक्स आई टी वाई, कॉम्प्लेक्सिटी, ओके, इस तरह एक और वर्ड हमारे पास है, वो होता है कि हमारे पास ये है, कबूल करना, मानना, कबूल करना या मानना, जी, कबूल करना या मानना, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट सर, ए डबल सी ई पी टी, एक्सेप्ट है, दूसरा वर्ड है कॉन्फेस, सी ओ एन एफ ई डबल एस, कॉन्फेस, कॉन्फेस, मैं आपकी बात जो है से कॉन्फेस करता हूँ, या मैं आपकी ऑफर को एक्सेप्ट करता हूँ, एक्सेप्ट सर, एक्सेप्ट भी है, कॉन्फेस भी है, यस सर. एक होता है इनकार करना, इसकी इंग्लिश क्या है, deny, मैं आपकी बात से deny करता हूं, deny, इनकार करना, d e n y, deny, d e n y,